मालिक ने कुछ नया बताया नहीं। देखने में तो मछली ही लग रहा है। क्या है? अरे अरे मैं थोड़ा सा दिख रहा था, ये क्या है? शायद मछली। अरे अरे किधर ले जा रहा हूँ, मेरे को भी देखने दो। ये मछली लगता तो मछली ही है, पर छू के देखना पड़ेगा ये मछली है या नहीं। कैसे इसको छू? रुको, अभी छू के देखता हूँ ये जिंदा है या नहीं। रुक जा साले, तेरे को तो मैं खाऊंगा। अभी हो या बाद में, खाना तो तेरे को हो। अबे साले, मेरे को तेरे को खाना है तो इतना क्यों चल रहा है? रुक रुक, अबे किधर जा? अबे साले, चलो मिल गया, भागो भागो भागो।